कमेंट करके बताओ भाई, हायाबुसा और टेनार कौन सी आपकी फेवरेट है। भाई करने वाले हैं हायाबुसा वर्सेस टेनार 0 to 100 एक्सेलरेशन टेस्ट। भाई बुसा वर्सेस टेनार हो गई है। तो अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ भाई कि हायाबुसा और टेनार दोनों में क्या क्या फर्क है। फुल थ्रॉटल ले जाओ, फुल थ्रॉटल। 1 2 3 स्टार्ट। हेलो एवरीबॉडी, तो आज की वीडियो पे भाई हम टेनार वर्सेस बुसा करने वाले हैं। जो मेरी ड्रीम थी भाई, एक बार टेनार को हायाबुसा के साथ 100 तक देखना है मुझे कि कौन सी गाड़ी क्विक है, कौन सी आगे निकलती है। तो भैया बोल रहे हैं भगाने। बाप रे बाप भाई, डर लगता है।